एक साधारण कफ सिरप नहीं गला 19 जन निर्दोष पिलांग जीवन। मध्यप्रदेश चिंदवाड़ा जिले में 5 वर्ष कम बयस 19 जन पिला कोल्ड्रिफ नामक काश सिरप खाई मृत्युवरण करछंती। एही सिरप तैयारी होइतिला तमिलनाडुर श्रेसान फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। लैब रिपोर्ट रे आश्चर्यजनक तथ्य, सिरप रे औषध नुहे बरं शिल्प उत्पाद रे व्यवहृत विषाक्त डायथिलीन ग्लाइकल 48.6% पर्यंत मिलिछि, जेउठी सर्वाधिक मात्रा हेबा उचित केवल 0.1%। एवं एथिरे शेष नुहे, समान केमिकल मिलबा परे रेस्पिफ्रेश टीआर एवं ReLife नामक दुईटी अन्य कफ सिरप को मध्य विषाक्त घोषणा करा जायछि एवं से गुडी को रोध करा जायछि। भारत विश्वर एक बड़ औषध रप्तानीकारी देश, किंतु एही घटना प्रश्न उठाउछि आम औषध सिस्टम केते सुरक्षित। एही वीडियोटी को समस्तଙ୍କ सह शेयर करंतु, जहा द्वारा निर्दोष पिला जीवन हरेबा पूर्व सचेतन आसी परिबो। जय जगन्नाथ।